चरणन में सदा पुनि पुनि करूं प्रणाम। यही कहूँ भूलूं नहीं मेरे प्रियतम राम। संतों का कहना है कि मीराबाई जी बचपन से ही भगवान कृष्ण के प्रति बड़ी प्रेम रखने वाली थी। उनके हृदय में भगवान कृष्ण के प्रति अपार प्रेम था। वे कृष्ण भगवान की दीवानी थीं और वे अपने भजनों में गाया भी करती थीं कि मेरे तो, अब देखें, मेरे तो यानी और कोई किसी के नहीं, कोई नहीं, कि मेरे तो बताता है कि और कोई दूसरा नहीं। मेरे तो कौन गिरधर गोपाल दूसरो न कोई। कितनी दृढ़ता है इस भजन में, कितना अपार प्रेम भरा हुआ है कि मेरे तो, हम संसार को मेरे मेरे करते हैं, लेकिन मीरा जी क्या कहती हैं कि संसार नहीं, कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई। जब जी मीरा जी को बड़े कष्टों का सामना करना पड़ा, उन्होंने उन कष्टों को भी भगवान की कृपा समझकर खुशी से सहा। वे भक्ति से डिगी नहीं, जैसे जैसे कष्ट ज़्यादा मिलते थे वैसे वैसे उनकी भक्ति और बढ़ती थी। अंत में भोजराज जी ने अपने समय में ही उनके लिए चित्तौड़गढ़ के किले में कुंभ श्याम का मंदिर बनवा दिया था। मंदिर के बाहर जो छतरी लगी थी उसमें संत रैदास जी के चिन्ह दिखाई पड़ते हैं। सोचो, मीराबाई के भजनों में कितना अद्भुत प्रेम रहा होगा, कैसी आत्मीयता से भरे भजन होंगे जो भगवान कृष्ण को तो मोहित कर ही लेते थे, बल्कि उस मंदिर की प्रत्येक ईंट भी उन भजनों को अपने में समेट कर आज भी गा रही है। मीराबाई जो भगवान कृष्ण के प्रेम में नृत्य करती थीं, जो उस नृत्य में उस पायल की आवाज़ होती थी, उन ईंटों से आज भी पायल की आवाज़ आ रही है। इस तरह उस कुंभ श्याम मंदिर से आज भी वह लोग मीराबाई जी के कीर्तन की आवाज़ सुनते हैं, उनकी पायल की झनकार को सुन रहे हैं। कैसा अद्भुत भजन मीरा जी का रहा होगा। ये है भक्तों के भजन का प्रभाव।